बॉलीवुड इंडस्ट्री बाहर से जितनी ज्यादा चकाचौंध और फेम से भरी नजर आती है, अंदर उतनी ही ज्यादा सीक्रेट्स इसमें छुपे होते हैं। आए दिन कोई ना कोई एक्ट्रेस किसी ना किसी फेम पर एलिगेशन लगाते हुए नजर आ जाती है। अब हाल ही में एक्ट्रेस सोमी अली ने सिंगर सोनू निगम पर काफी गंभीर और संगीन आरोप लगाए हैं। अब उन्होंने क्या कुछ कहा है, चलिए आज की वीडियो में जानते हैं। सो हेलो एंड वेलकम यू ऑल, दिस इज मी कृतिका एंड यू आर वॉचिंग बोल्ड स्काई। देखिए, अभिनेत्री सोमी अली ने गायक सोनू निगम पर धोखा देने का आरोप लगाया है। जी हाँ, सोमी अली ने कहा कि गायक सोनू निगम को उन्होंने बहुत ही अच्छा इंसान समझा था, लेकिन उन्होंने सोमी का भरोसा तोड़ दिया। अब आपको बताते हैं कि आखिर पूरा माजरा क्या है। अभिनेत्री सोमी अली को अपने रेट्रो स्टाइल फिल्मों के लिए जाना जाता है। सोमी ने अब सोनू निगम पर धोखा देने का आरोप लगाया है। दरअसल सोमी ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक बड़ा सा वीडियो शेयर किया, जिसमें सोनू निगम को लेकर कई सारे बातें बताई जा रही हैं। And I won't name the people, but one of the persons that was on that talk show he spoke very intellectually and he shared a lot of wisdom, and I was literally bewildered and in awe of everything that he was saying. And I genuinely believed that he was someone that he believed in what he was preaching. Of course, later I came to know that when I try to reach out to him for his benefit, for him to get some sort of project in London, he totally dismissed my texts or my WhatsApp messages or whatever. So then I realized, I thought about it, kept thinking about it. I was like, he was very eager and keen to come on the show, didn't charge us anything because we, you know, couldn't afford to pay anyone to be on the talk show. It was a small talk show, and we had just started off. We didn't have any sponsors, and later on I realized that this gentleman, actually someone I highly respect where it comes to their craft, and this gentleman came on the show with a purpose, and the purpose was to get back at someone that I was affiliated with in Mumbai back when I was from 16 to 24. I believe I came back to the US when I was 25. So I realized that the only reason that he came on the show was to prove to that gentleman that, look, I'm on your ex's show. And then once that chapter closed, when I tried to offer him like a opportunity for him, and it was a big opportunity, it was a BBC documentary or something to do with Discovery, whatever, he refused to communicate with me. And I tried three times, and because I wasn't gaining anything out of it, I was giving him an opportunity, and I tried to, I left voice notes in Hindi, in Urdu, in English, any language that I know, but this person kept ignoring me. Then it occurred to me that why would you not respond to someone who is actually trying to get you a project with BBC, which is pretty huge. And I learned a valuable lesson that I had been had. Now, I had been had is a slang in America for that I have been duped and fooled. And typically I don't suffer fools. सोमी ने वीडियो पोस्ट के कैप्शन में लिखा कि लोग ऐसे होते हैं और ऐसे ही आपका फायदा उठाते हैं। उन्होंने सोनू निगम को टैग करते हुए कहा कि ऐसे ही लोग गलत व्यवहार होने का वीडियो शेयर भी करते हैं। मैं अभी भी विश्वास नहीं कर पा रही हूं कि सोनू निगम जैसे लोग ही आपके साथ गलत तरीके से व्यवहार करते हैं। वो हमेशा वीडियो बनाते हैं कि उनके साथ किस तरीके से बात की गई, किस तरीके से लोगों ने उन्हें बुरा कहा। मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो इस स्तर तक गिर जाएंगे। वहीं सोमी ने वीडियो पोस्ट में कहा है कि उन्होंने कुछ साल पहले एक टॉक शो शुरू किया था, जिसमें उन्होंने कई लोगों से बात की थी।
इस शो में मैंने एक व्यक्ति से बात की थी जो बहुत ही ज्ञान भरी और बुद्धि वाले बात कह रही थी। मुझे लगा था कि वो बहुत अच्छे होंगे, मुझे लगा कि वो बहुत ही सम्मानित व्यक्ति होंगे, क्योंकि वो हमारे शो में तब आए थे जब हमारे पास कोई बजट नहीं था। सोमी अली ने सोनू निगम पर आरोप लगाया कि वो अपने किसी मतलब के लिए शो पर आए थे, वो किसी दूसरे व्यक्ति से मिलना चाहते थे जिनके साथ वो बात करती थी। इतना ही नहीं, सोमी अली ने आगे बताया कि 25 साल की उम्र में वो US चली गई थी। जब उन्होंने उनसे एक प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए बात करने की कोशिश की तो उन्होंने किसी भी तरह से बात करने से मना कर दिया। यानी सोमी अली को ऐसा लग रहा है कि सोनू निगम ने उन्हें अपने पर्सनल काम के लिए यूज़ किया था। बहरहाल अब फिलहाल के लिए उन्होंने अपनी वीडियो पे कमेंट सेक्शन को भी क्लोज कर दिया है, जिसके कारण लोग भी इस पर रिएक्ट नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन इस पूरी वीडियो को सुनने के बाद आपका क्या कुछ कहना है, आप भी हमें कॉमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। और भी ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरीज को देखने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए नमस्कार।